ये है जंगल का असली बाप हनी बैजर। नाश्ते में ये बिच्छू खाता है और ऊपर से किंग कोबरा के जहर का नशा करता है और फिर 2 से 4 घंटे तक धूत होके पड़ा रहता है। जब थोड़ा होश आता है तो फिर नशा मार के जंगल में पंगे करने निकल पड़ता है। जंगल में इसका असली जॉब चीता के बच्चों की किडनैपिंग करना है। आप यकीन नहीं करोगे, लेकिन शेर भी इसके रास्ते से ये सोचकर हट जाता है कि भाई ये पागल है, दूर रहो, क्योंकि हनी बैजर किसी भी जानवर के सीधा मेन पार्ट पर अटैक करता है और इसका जुगाड़ लेवल तो अलग ही है भाई। बिल्कुल मनी हिस्ट के प्रोफेसर जैसा दिमाग चलाता है। इसको किसी भी पिंजरे में डाल दो, ये कोई ना कोई रास्ता ढूंढ ही लेगा वहाँ से भागने का। और इसी फेयरलेस एटीट्यूड की वजह से इसे जंगल का सबसे निडर जानवर कहा जाता है।